हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मेडिसिन एडवाइस हिंदी। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बताऊंगा टास्कीव डीएक्स कॉफ सिरप के बारे में। ये ड्राई कॉफ के लिए बहुत ही अच्छा सिरप है। इसका मैन्युफैक्चरिंग, प्राइस, कंपोजिशन, डोज और साइड इफ़ेक्ट है तो किस प्रकार की साइड इफ़ेक्ट हो सकता है डिटेल में बताऊंगा। पूरी जानकारी के लिए वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो काटिएगा मत। 2-3 मिनट का वीडियो हो, आप 2-3 मिनट निकाल सकते हो। अगर वीडियो काटोगे तो समझ में नहीं आएगा। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसका मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो ब्लू कोर्स लेबोरेटरीज प्राइवेट लिमिटेड, और इसका प्राइस है 78 रुपये का। 100 ml का प्लास्टिक का बोतल है और ये आपको किसी भी मेडिकल शॉप पे इजीली मिल जाएगी। आइए जानते हैं इसमें कौन कौन सी कंपोजिशन है। इसमें है डेक्सोमेथ्रोफेन हाइड्रोक्लोराइड 15 mg, क्लोरोफेरिमन मिलेट 2 mg, फेरिमाइन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg। इसमें 3 साल्ट है। बहुत ही अच्छा सिरप है और ये ड्राई कप में बहुत ही अच्छा काम करता है। जैसे गले में खराश, बलगम ना निकालना, खांसते खांसते आँख लाल हो जाना, चाहे कितना भी दर्दनाक खांसी क्यों ना हो, चाहे कितना भी पुराना खांसी क्यों ना हो। अगर आप बहुत सारी सिरप लिए हो फिर भी अगर आपका खांसी ठीक नहीं हुआ है तो ये आप सिरप ले सकते हो। पहले दिन में ही आपका आराम मिलेगा और सिरप आदि ख़त्म होने से ही आपका खांसी बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा। और इसका डोज की बात करें तो एडल्ट डोज 10 ml करके दिन में 4 बार लीजिए, 4 घंटे बाद। और बच्चों की बात करें तो कम से कम 3 से 5 साल की बच्चे को अगर आप दोगे तो 5 ml करके दिन में 3 बार दीजिए। तो ये बहुत ही अच्छा सिरप है, चाहे कितना भी दर्दनाक खांसी क्यों ना हो, तुरंत आराम दिलाएगा। तो इसका साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो जैसे वोमिटिंग यानी उल्टी होना, सर चक्कर आना, सर दर्द या भूख में कमी हो सकता है। ये कॉमन साइड इफ़ेक्ट है लेकिन किसी को होती नहीं है। तो फ्रेंड्स, आशा करते हैं हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो कमेंट के ज़रिए हमें पूछ सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।